तो गाइस अगर आपके भी मोबाइल के स्पीकर का आवाज़ ना बहुत ही स्लो हो गया है, बहुत ही कम हो गया है, तो फिर आज के इस वीडियो को ना आप बारीकी से और लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मात्र दो सेटिंग बताऊंगा। अगर ये दो सेटिंग ना दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के अंदर में कर लेते हैं देन उसके बाद में दोस्तों आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ भी बढ़ जाएगा। साथ ही दोस्तों जिस फ़ोन से आप किसी से कॉल पे बात करते हैं ना, तो ये जो कॉलर वाला जो स्पीकर होता है ना, इसका भी आवाज़ दोस्तों यहाँ पे बढ़ जाएगा। चाहे दोस्तों आपके पास पुराना से पुराना कंपनी का फ़ोन क्यों ना हो, सस्ता सस्ता कंपनी का फ़ोन क्यों ना हो, उस फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ और कॉलर स्पीकर का आवाज़ दोनों कम हो गया है, स्लो हो गया है, तो वीडियो को ध्यान से और बारीकी से देखना है। तो अब चलेगा जी, बिना टाइम वेस्ट किए ना इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप सोशल मीडिया पे कोई भी वीडियो को देखते हैं, कहीं गाना सुनते हैं और यहाँ का जो आवाज़ है ना, यहाँ का ये आवाज़ बहुत ही कम आता है। साथ ही दोस्तों कॉल पे जब भी किसी से बात करते हैं तो यहाँ से जो स्पीकर का आवाज़ निकलता है वो भी बहुत ही कम आता है। ओवरऑल बात करें तो ये दोनों स्पीकर का आवाज़ को अगर आप यहाँ पे कम हो गया है और इसको इंक्रीज करना चाहते हैं तो दो सेटिंग करना होगा आपके फ़ोन के अंदर में। सबसे पहला सेटिंग आपको क्या करना होगा, ये जो दोस्तों साउंड देख रहा है, साउंड आपको कहीं नहीं जाना होगा, ये साउंड बटन देख रहा है, इसी साउंड बटन में वो सेटिंग छुपा हुआ है। ठीक है, जब आप यहाँ पे अपने आवाज़ को इंक्रीज करते हैं तो यहाँ से अपने आवाज़ को इंक्रीज करते हैं। ठीक है, इस तरह से देख सकते हैं, इस आवाज़ को हम इंक्रीज कर रहे हैं। तो आप यहाँ पे अगर आप फुल आवाज़ कर देते हैं यहाँ पे, तो आप ये सोचते हैं कि मेरे फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ ना फुल हो चुका है, लेकिन दोस्तों ये सोचना आपका बिल्कुल गलत है। इसी के अंदर में आपका एक सेटिंग दिया हुआ है, देखिए फुल कर दिए हुए हैं, फिर भी इस थ्री लाइन पे हम टच करेंगे। ये जो हम यहाँ पे फुल करते हैं तो यहाँ पे थ्री लाइन आता है, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। जब इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे फुल है आवाज़, सब कुछ में फुल है, लेकिन अभी भी मेरे फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ यहाँ पे ना कम आ रहा है। तो भाई यहाँ पे हमको बढ़ाना है, तो पहला नंबर का सेटिंग यहीं से शुरू होता है। देखिए ये जो सेटिंग वाला ऑप्शन देख रहा है, थ्री लाइन पर जाएंगे, ठीक है, इस तरह से, और ये जो सेटिंग वाला ऑप्शन देख रहा है इसी सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे। ठीक है, या दोस्तों यहाँ पे अगर आप है तो आप इस पे थोड़ा देर होल्ड करके रखिएगा, तो आप यहाँ पे इस तरह से सेटिंग में जाते हैं तो साउंड यहाँ पे सिस्टम साउंड है जिस पे आपको नहीं जाना है, बल्कि यहाँ पे वॉल्यूम वाले ऑप्शन पे जाइएगा तो आप यहाँ पे आ जाइएगा। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद ये जो थ्री लाइन देख रहे हैं इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ मीडिया वॉल्यूम लिमिट, जिस पे आप क्लिक करना है, और ये सेटिंग पहले से ऑफ रहेगा, लिमिट में रहेगा। आपका साउंड जो है लिमिट में वो ऑफ है, आपको इनको इंक्रीज करना है तो इसको ऑन कर देना। ऑन करते दोस्तों ये देखिए यहाँ पे हम फुल किए हुए हैं आवाज़ को, और ये यहाँ पे देखिए लिमिट में, अब इसको आप बढ़ा सकते हैं। देखिए कितना मर्जी उतना आप बढ़ा सकते हैं, ये देख सकते हैं। और इससे ना आवाज़ दोस्तों यहाँ पे ना इंक्रीज हो जाता है, आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। और ये सेटिंग सभी को फ़ोन में ना दिया हुआ रहता है, हिडन में ये छिपा हुआ रहता है। तो आपको क्या करना है, इस सेटिंग को ऑन करना है और इसको फुल कर देना है। ये पहला नंबर का सेटिंग था जो सभी को फ़ोन में करना है, इससे आपको फ़ोन के स्पीकर के आवाज़ यहाँ पे ना बढ़ जाएगा। ठीक है, अब मैं आपको जो दूसरे नंबर का सेटिंग बताने जा रहा हूँ उसे ध्यान से देखिएगा। हो सकता है ये जो दूसरे नंबर का सेटिंग मैं बताने जा रहा हूँ ये आपको फ़ोन में नहीं दिया होगा, लेकिन दोस्तों ये दूसरे नंबर का सेटिंग अगर आपको फ़ोन में नहीं दिया हुआ है तो मैं अलग से इस सेटिंग के बदले मैं अलग से एक सेटिंग बताऊंगा जो सेटिंग आपको फ़ोन में दिया होगा। ठीक है, तो आपको ओवरऑल यहाँ पे अपने फ़ोन के सेटिंग में चला जा रहा है। दूसरे नंबर की सेटिंग के लिए आपको नीचे की ओर सेलेक्ट करना है, और यहाँ पर दोस्तों आपको एक साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से एक सेटिंग मिलेगा। अगर ये दोस्तों ये सेटिंग नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ये वॉल्यूम वाला जो बटन है यहीं पे जाना है, सभी का सभी खेल यहीं पे है, तो आपको इसी पे क्लिक करना है, तो आप डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने का दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे की ओर सेलेक्ट करना है, और यहाँ पे लिखा हुआ है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। गाइस जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे लिखा हुआ है एडेप्ट साउंड, आपको इस पे क्लिक करना है, और इस पे क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों जो फ़ोन आप लिए होइएगा उसमें वो नो बूस्ट होगा और ऑफ पे सेट होगा, तो आपको यहाँ से हटा करके इस पे डाल देना है सबसे नीचे वाले पे। या दोस्तों आप ट्राई कर सकते हैं कि इन तीनों ऑप्शन में सबसे ज़्यादा आवाज़ हमें किस ऑप्शन पे दे रहा है और स्पीकर किस पे लोड सा रहा है। ठीक है, उसके हिसाब से आप यहाँ पे सेट कर लीजिएगा, तो ये आपका वॉल्यूम यहाँ पे ना बूस्ट हो जाएगा। और साथ ही दोस्तों आप कॉल पे बात करते हैं तो इसका भी आवाज़ कम आता है, तो आपको यहीं से ये जो देख सकते हैं एडेप्ट साउंड फॉर
ओनली मीडिया लिखा हो तो आपको इस पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ पे देखिए मीडिया एंड कॉल दोनों वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेट कर दीजिएगा। देन उसका दोस्तों आपके कॉल का भी आवाज़ बढ़ जाएगा और यहाँ पे जो आवाज़ आता है मीडिया से इसका भी आवाज़ बढ़ जाएगा। तो ये दो सेटिंग आपको अपने फ़ोन के अंदर में करना है। अब दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग बोलिएगा कि ये जो सेकेंड नंबर का सेटिंग बताया है वो सेटिंग मेरे फ़ोन में नहीं दिया हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको फ़ोन में वो दूसरे नंबर का सेटिंग नहीं दिया हुआ है ना, तो आपको क्या करना है, सिंपली प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर से आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर। सिंपली जाए इसको ओपन करके अलाउ परमिशन दे दीजिएगा। देन उसका दोस्तों ये बूस्टर वाला साउंड यहाँ पे आ जाएगा। अब दोस्तों कोई भी एप्लीकेशन ओपन कीजिएगा तो आपको बार बार ये एप्लीकेशन ओपन नहीं करना होगा, आपको यहीं पे दोस्तों ऊपर में ही आपको ये मिल जाएगा वॉल्यूम बूस्टर का, और इस पर आप क्लिक कीजिए तो ये नोटिफिकेशन के जरिए यहाँ पे ऊपर से नहीं आके नीचे क्या आएगा, और इस आवाज़ को आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं, जितना मर्जी आप उतना यहाँ पे बूस्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप सेटिंग में जाते हैं, सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप आइएगा ना, तो यहाँ पर भी यहाँ पर मैक्सिमम अलाउड बूस्ट है, तो आप इस पर क्लिक करके दोस्तों आप 70% तक आप इस बूस्ट को बढ़ा सकते हैं। आप अपने हिसाब से 100 भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि 70 से ऊपर नहीं बढ़ाइएगा, नहीं तो स्पीकर पे असर करता है। ठीक है, तो वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि हमें कितना पे रखना है। तो गाइस इस तरह से मैं आपको दो सेटिंग बताया हूँ, अगर ये दो सेटिंग अगर आप भी अपने फ़ोन के अंदर में कर लेते हैं तो आपके मोबाइल का साउंड का स्पीकर भी बढ़ जाएगा, स्पीकर की आवाज़ बढ़ जाएगा। साथ ही दोस्तों जब आप किसी से कॉल करते हैं तो इस स्पीकर का भी आवाज़ यहाँ पे बूस्ट हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा।